आप उर्दू खबरें देख रहे हैं भारत में होने वाले इंतबात में बीजेपी एक दहाई बाद अक्सरियत से महरूम ताहम हुआ सादा अक्सरियत हासिल करने में कामयाब रहा भारत में आम इंत के नतज सामने आ गए नरेंद्र मोदी का अब की बार चार सो पार का नारा बुरी तरह नाकाम हो गया है भारतीय मीडिया के मुताबिक चौबीस जमाती हुक्मरान इतिहाद को दो नौ चार नश सत्तूहे पर सबक़त हासिल है जबकि कांग्रेस की क्यादत में बनने वाले अपोजिशन इतिहाद इंडिया को दो तीन दो नश सत्तूहे पर सबकत है सत्रह नश सत्तूहे पर दीगर जमातें आगे हैं मगरबी बंगाल में हुक्मरान इतिहाद एनडीए को शिकस्त का सामना करना पड़ा एनडीए के हिस्से में सिर्फ बारह नश्त आएं जबकि अपोजीशन इतिहाद ने तीस नश्सत हासिल की मशरक़ पंजाब में हुक्मरान جماعت का मुकम्मल सफ़ाया हो गया महाराष्ट्र की तीस नशत अपोजिशन इतिहाद ने जीत ले जबकि हुक्मरान इतिहाद ने सत्रह नश्स पर कामयाबी समेटी बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर की तामीर भी कामना आई बीजेपी को अयोध्या समेत उत्तर प्रदेश की बेशतर नशस्तों पर शिकस्त का सामना करना पड़ा यूपी की तैंतालीस नश्तूहे पर अपोजिशन इतिहाद कामयाब रहा हुक्मरान इतिहाद ने छत्तीस नश्शत हासिल की हरियाणा राजस्थान और महाराष्ट्र में भी कांग्रेस की ज़ेर क़ियात इतिहाद का पल्ला भारी है रियासत बिहार में हुक्मरान इतिहाद ने तीस और अपोज़िशन इतिहाद ने नौ नश्शत हासिल की तमिलनाडु में हुक्मरान इतिहाद एक भी नशस्त हासिल न कर सकी तमाम उनतालीस नश्त अपोजिशन इतिहाद ने जीत ले नतयज़ सामने आने के बाद मोदी के इस्तीफ़े का मुतालबा ज़ोर पकड़ गया है भारतीय रियासत मग़रबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी ने कहा है कि मोदी अपनी साख खो चुके हैं वाजे अक्सरियत नहीं मिली मोदी को फौरी तौर पर मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी जे राम रमेश ने अपने बयान में कहा कि मोदी ने एग्ज़िट पोल को मैनेज कराया था वो बेनकाब हो गए हैं मोदी वज़ारत उजमा से इस्तीफ़ा दें और दूसरी तरफ भारतीय सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस मरकुंडे काझों ने कहा है कि हुकूमत बनाने के लिए बीजेपी को इतिहाद करना पड़ेगा अगर मोदी वज़ी अजम बन भी गए तो बहुत बेबस वज़ी अजम होंगे भारतीय इंतबाब के नतज के बाद जस्टिस रिटायर्ड मरकुंडे काझा ने कहा कि बीजेपी ने साबिका इंतबाब में 330 सीटें ली थीं और अब 234 पर है उन्होंने कहा कि 2019 के इंतबात के बाद मोदी एक डिक्टेटर बन गए थे लेकिन 2024 के इंतबात में मोदी सरकार अपनी हुकूमत नहीं बना सकती मोदी सरकार को अब इतिहादियों की लाजमी ज़रूरत पड़ेगी उनका कहना था कि अगर मोदी ने इत्तेहादियों के साथ हुकूमत बना भी ली तो ख़्वाहिहिशात पूरी करनी होंगी क्योंकि मोदी के इत्तेहादी सिर्फ़ पैसा बनाने के लिए आएंगे जस्टिस मरकुंडे ने कहा कि बीजेपी का एजेंडा सिर्फ़ मुस्लिम मुखालिफ़ रहा है अब भारत को भी महंगाई के तूफ़ान का सामना है रोज़गार के वादे तो किए थे लेकिन बेरोज़गारी उर्ज पर